हे गाइस, दिस इज इमरान एंड यू वाचिंग टेक रिव्यू। दोस्तों, आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं Redmi 4 डुअल सिम डुअल स्टैंड बाई स्मार्टफोन को। तो यह फ़ोन दिखने में काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है, इसका स्लीक है। इसका जो बॉडी है वो अल्ट्रा थिन मेटल बॉडी का। इसमें आपको मिलता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 435 ऑक्टा कोर प्रोसेसर और इसमें आपको मिलता है 5.0 HD डिस्प्ले, 13 मेगापिक्सल का रियर कैमरा और 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा। इसमें आपको मिलता है बैटरी के लिए 4000 या फिर 4100 mAh का बैटरी, लिथियम आयन पॉलीमर बैटरी, जो आपको देता है काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग यूजेज। इसमें आपको मिलता है कस्टमाइज्ड MIUI सिस्टम, एंड्रॉयड बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम। इसमें आपको मिलता है 4GB का रैम, जो कि आपको काफ़ी सारे काम करने में मदद करेगा, और इसका इंटरनल स्टोरेज है 64GB का। तो ये है इसका बॉक्स का डिज़ाइन जो आप अभी देख सकते हैं। ये बॉक्स काफ़ी अच्छा पैक आता है। उसके बाद हम इसे ओपन करते हैं जल्दी से, इसे हम करते हैं कट और इसे खोलते हैं डब्बे को। तो ये रहा हमारे सामने मोबाइल फ़ोन, जिसका डिस्प्ले है काफ़ी अच्छा और डिज़ाइन भी है काफ़ी अच्छा। तो इसे मैंने परचेस किया था Amazon.in से और इसका कॉस्ट था 10,950 रुपये, यानी तकरीबन 11,000 रुपये। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं। इसके साथ हमें मिलता है मैनुअल्स, एक USB एडेप्ट केबल और एडेप्टर। उसके बाद एक सिम इजेक्टर टूल, ऊपर की तरफ है IR ब्लास्ट, नीचे की तरफ मिलता है हमें एक स्पीकर का और एक माइक्रोफोन का। उसके बाद अगले साइड सिम ट्रे, जहाँ पे आप अपना सिम इंसर्ट कर सकते हो। और इसका कैमरा जो है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। इसका जो सैंपल है वो आपको वीडियो के लास्ट में मिल जाएगा, तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। तो बस अभी के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद है इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, और अगर आपका कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं उसको रिप्लाई कर दूंगा। और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी आपके सामने मेरे चैनल का लोगो आ रहा होगा, आप वहाँ से क्लिक करके मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि फ्यूचर में आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने को मिलती रहें। सो गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।